الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض صدق الله العظيم محترم بھائی اور دوست بزرگوں ایک دو دن بچے ہیں اسلامی سال ختم ہونے میں اس کے بعد ایک نیا اسلامی سال شروع ہوگا 1440 ختم ہوگا 1441 کی طرف بڑھے گا اسے ہجری اور اسلامی سال کہتے ہیں عام طور سے ہم لوگوں کو اپنے اسلامی سال کے متعلق اور ہجری سال کے متعلق یہ پتا نہیں ہوتا کہ یہ سال کیسے بنا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے. 1440 سال ہو گئے اور 41 شروع ہوا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف جو ہجرت کی اس بات کو 1440 سال ہو گئے, تو اب 41واں شروع ہوگا. یہ جو ہجری کیلنڈر یا ہجری سال یہ جو بنایا گیا ہے, یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے بعد سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں بنایا ہے. ویسے یہ جو مہینے ہیں, محرم الحرام ہے, سفر ہے اور ربیع الاول ہے, اور اس طریقے سے جو پورے 12 مہینوں کے نام ہیں, یہ تو بہت پہلے سے ہیں, لیکن سال کی ابتدا کہاں سے اور کب سے ہم سال گننا شروع کریں, یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اس ابتدا ہوئی. سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں جبکہ دوسرے بہت سارے اہم کاموں سے فارغ ہوئے, تو آپ نے صحابہ کو جمع کیا اور جمع کر کے اس اہم بات کی طرف متوجہ کیا کہ جیسے دنیا میں یونانی سال چل رہے ہیں, عیسائی سال چل رہا ہے, جیسے ہمارا اپنا بھی ایک اسلامی سال ہونا چاہیے. اس لیے کہ ہر قوم کی, ہر مذہب کی اپنی ایک پہچان ہوتی ہے, کیلنڈر بھی کسی قوم کی اپنی ایک پہچان ہوتی ہے. یہ جو عیسائی کیلنڈر جو عام طور سے ہم لوگوں کے اندر رواج میں ہے, کسی بھی بچے کو کھڑا کر دو 12 مہینے سڑاسڑ بول دے گا جنوری سے لے کر دسمبر تک, آج کون سی ڈیٹ ہے, کون سا ڈے ہے, سب پتہ ہو گئے. لیکن مسجد میں کھڑے بہت سارے لوگوں سے اگر پوچھا جائے, 100 لوگوں سے پوچھا جائے یہ گھڑی میں دیکھے بغیر کہ بتاؤ آج اسلامی مہینہ کون سا ہے, اس کی کون سی تاریخ ہے اور سال کون سا ہے, تو پھر 100 میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جنہیں پتہ نہیں ہوگا. یہ جو سال عام طور سے چل رہا ہے کرسچنوں کا, عیسائی سال جو 2019 کہتے ہیں, ان لوگوں نے یہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے دن سے بنایا ہے, اس بات کو 2019 سال ہو گئے. لیکن یہ جو مہینوں کے اور دنوں کے نام بنائے ہیں انہوں نے, اس میں انہوں نے اپنے مذہب کی بہت ساری رسمیں اور اپنے معبودوں کے نام شامل کیے ہوئے ہیں. اپریل ان کی ایک دیوی کا نام ہے, اسی طریقے سے جون اور جولائی یہ بھی دیویوں کے نام ہیں, اور دوسرے جو مہینوں کے نام ہیں یہ بھی اپنی ان کی مذہبی رسموں کی طرف اشارہ کرتے ہیں. اسی طریقے سے سنڈے سورج کی عبادت کا دن ہے,
और मंडे ये चांद की इबादत का दिन है। इस तरीके से कोई भी कैलेंडर जो है वो अपने अपने मजहब की तरफ इशारा कर रहा होता है। जो हमारे इस्लामी महीने हैं मुहर्रमुल हराम, ये आजमतों वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह जल्ल शानुहु ने हुर्मत और आजमत उतारी हुई है। इस्लाम से पहले मुहर्रम के जो दो रोज़े हम रखते हैं, जिसे हम सुन्नत कहते हैं, मुस्तहब कहते हैं, ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज होने से पहले ये रोज़े फ़र्ज थे मुहर्रम के। अरब के लोग इस महीने में कत्लो कताल नहीं करते थे। इसी तरीके से सारे महीने किसी न किसी अच्छी बात की तरफ इशारा करते हैं। लेकिन आम तौर से हम लोगों ने अपना कैलेंडर, अपने महीने, अपनी तारीखें छोड़ दी और गैरों की अपना ली, जिसके नतीजे में हमें पता ही नहीं होता। हालांकि इस्लाम में तो आप देखें, चांद देखकर जो महीना शुरू होता है और चांद पर पूरा होता है, इसकी बड़ी अहमियत है। हमारी बहुत सारी इबादतें इसी पर डिपेंडेड है। रोज़े कब शुरू करेंगे और कब रोज़े बंद करके एतकाफ़ ख़त्म करके ईद मनाएंगे, चांद पर मुनासिर है सारी चीज़ें। इद्दत कितनी गुजारेगी औरत शोहर के इंतकाल के बाद और तलाक के बाद, ये इद्दतों के मसले भी चांद पर डिपेंडेड है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो चांद के ऊपर मुनहसर हैं, लेकिन आम तौर से चांद देखने का रिवाज नहीं। सिर्फ एक चांद, ईद का चांद देखने के लिए, सिर्फ टेरेस पर नहीं, ऊंची से ऊंची बिल्डिंग और ऊंचे से ऊंचे टावर, यहाँ तक के हेलीकॉप्टर लेके भी चले जाएंगे, लेकिन ईद का चांद तो पहले ही दिन ले आ गई। बाकी 11 महीने तो जैसे हमें चांद से कोई लेना देना ही नहीं है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं बतलाई है चांद के देखने की, तो वो दुआ पढ़ने का तो गया कि मौका ही नहीं आएगा। अल्लाहुम्मा हिल्लहु अलैना बिल अमन वल ईमान। अल्लाह, ये जो चांद हम देख रहे हैं, इसके बाद जो महीना शुरू हो रहा है, ये हमारा पूरा महीना बरकतों के साथ हो, अमन व अमान के साथ गुजरे। दुआएं मांगी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए ये जो एक दो दिन बाकी है और अब नया साल शुरू होने जा रहा है, हम लोग आज ये अहद करें, इस बात का इरादा करें कि अब से हम इस्लामी तारीख को याद रखेंगे। अब से हम लोग हर महीने का चांद देखने के लिए आएंगे, हर महीने का चांद। अभी कल चांद देखने का मौका आएगा कि कल मगरिब में हम देखते हैं कि कितने बन जाते हैं चांद देखने के लिए। हमारे इमाम साहब और उसके साथ दो और मौलाना तो होते ही उसी टाइम पे ऊपर मस्जिद के ऊपर के चांद देख सके, लेकिन और भी लोग आ जाएंगे तो चांद देखने की एक तरतीब बन जाएगी। हर महीने चांद देखे, हर महीने चांद देखना उलमा ने मुस्तहब लिखा है, और इस्लामी तारीख और इस्लामी कैलेंडर को याद रखना ये उलमा ने फ़र्ज़ किफ़ाया कहा है। फ़र्ज़ किफ़ाया जैसे जनाजे की नमाज होती है फ़र्ज़ किफ़ाया, कि किसी एक मुसलमान की मैयत हो गई, उसका कोई रिश्तेदार, कोई अता पता वाला कोई नहीं था, उसकी मैयत हो गई है, तो जितने लोग उसके आसपास में मुसलमान मौजूद हैं, इन तमाम पर इसकी जनाजे की नमाज पढ़ना फ़र्ज है। उनमें से चंद लोग पढ़ लेंगे तो सारों पर से फ़र्ज अदा हो जाएगा, कोई नहीं पढ़ेगा तो सारे फ़र्ज के गुनहगार होंगे। ऐसे ही चांद को देखना और इस्लामी साल का तहफ़ इसको बाकी रखना, ये भी फ़र्ज़ किफ़ाया दर्जे की बात है। हाँ, जब हमें शादियाँ करनी होती है या कोई किसी तरीके से तारीख निकलवानी होती है, तब जाते हैं किसी के पास, पूछते पूछते कि भाई बताओ आज इस्लामी तारीख कौन सी है, या फलाने तारीख को इस्लामी तारीख कौन सी पड़ती है। इसलिए कि हमने अपना रिवाज छोड़ दिया है। अब इतनी बात तय करें कि जहाँ जहाँ तारीख लिखने की ज़रूरत पड़ती है, चाहे वो हमारे ऑफिस के बिल हो, या हमारी पर्सनल डायरी हो, या हमारे अपने मोबाइल हो, अपनी घड़िया हो, जहाँ कहीं हमें तारीख लिखने की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ हम इस्लामी तारीख पहले लिखेंगे, और ज़रूरत है तो अंग्रेज़ी तारीख भी लिख देंगे, लेकिन इस्लामी तारीख पहले लिखेंगे। अगर इस तरीके से हम रिवाज बनाएंगे तो चलेगा ना। आप ऐसा कहें कि भाई सारे लोग इंग्लिश तारीख जानते हैं, कोई इस्लामी तारीख जानता नहीं है, वो इसलिए कि हम लोगों ने छोड़ दिया है, वरना हम चलाते तो ये हमारी तारीख ज़्यादा चल रही होती और एक अंग्रेज़ी तारीख बंद हो जाती। लेकिन हमने खुद छोड़ा और आप अभी और ऐसा कह के छोड़ देंगे तो भाई कौन जानता है मुहर्रम की कौन सी तारीख है, उसको लिखकर क्या फ़ायदा, वो तो सारी डील तो अंग्रेज़ी तारीख पर हो रही है।
अगर ऐसा कह के छोड़ देंगे तो पता नहीं हमारी जो नस्लें आएगी आगे, ने पता भी नहीं होगा कि हमारा कोई साल था। हालांकि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने इसके लिए मशवरा किया साथियों को बुलाकर, बड़े बड़े सहाबा मौजूद हैं, इनसे पूछा गया कि भाई बतलाओ हमारा इस्लामी साल की इब्तिदा कहाँ से गिने। किसी सहाबी ने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जो दिन है ये सबसे मुबारक दिन है, इस दिन से शुरू करें। किसी ने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम के दुनिया से पर्दा फरमाने का जो दिन है ये दिन है, इस दिन से हम गिनना शुरू करें। किसी ने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम पर जो नबूवत उतरी 40 साल में गारे हिरा में इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी की जो सूरत नाजिल हुई उस वक़्त से हम शुरू करें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खामोश बैठे हुए थे। सैयदना हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनकी राय मालूम की कि बतलाए आपकी राय क्या है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की राय ये थी कि इस्लामी साल की इब्तिदा हिजरत से शुरू होनी चाहिए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के से मदीने की तरफ जो हिजरत फरमाई है ये इस्लामी तारीख में एक बहुत बड़ा इनकलाब है, और उसकी वजह से फिर मदीने में जाकर अल्लाह जल्ल शानहु ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत की इस बरकत से ये मौका दिया कि आपका फिर दीन चंद सालों के अंदर पूरे अरब में और अरब से बाहर निकलकर पूरी दुनिया के कोनों तक ये फैल गया। पहले मक्के में 13 साल तक मेहनत हुई लेकिन इतना दीन न फैल सका जितना मदीने में 10 साल के अंदर फैल गया। और सन हिजरी 15 में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के सिर्फ 3-4 साल के बाद की बात है। सन हिजरी 15 में यहाँ हमारे हिंदुस्तान में एक केरला के साहिल पर और मुंबई में थाने के साहिल पर, यहाँ गुजरात में भरूच के साहिल पर ये सहाबा और उनके साथ ताबईन के लश्कर आ पहुँचे थे, इनके काफिले आ पहुँचे थे। इस्लाम का पैगाम यहाँ तक सिर्फ 13, 14 और 15 हिजरी तक पहुँच गया था। तो ये हिजरत की बरकत थी जिसके नतीजे में अल्लाह जल्ल शानहु ने आप अलैहिस्सलाम के इस दीन को आनन फानन पूरी दुनिया के अंदर आम कर दिया। तो इसलिए हिजरत से साल शुरू होना चाहिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इस राय पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फैसला किया और ये हिजरी साल हमारे सामने आया। लेकिन आज हमारा हाल यह कि हम इसको बाकी रखने के भी तैयार नहीं, ये तो ये घड़ियाँ आई हुई है इसमें तारीख बतला रही है। तो मस्जिद में देख कर कोई बतला देता है कि भाई ये तारीख है, और आम तौर से हिजरी तारीख, हिजरी साल, हिजरी महीना ये सब तो भूलता चला जा रहा है। तो इसलिए ये इरादा करें कि अब ये नया साल जो शुरू हो रहा है 1441, इससे हम ये करेंगे कि रोज़ाना की तारीख याद रखेंगे। कोई भी पूछेगा फौरन पहले इस्लामी तारीख बताएंगे, बोलेगा नहीं नहीं वो वाली तारीख बताओ, तो हम फिर वो वाली बताएंगे। फिर जहाँ तारीख लिखने की ज़रूरत पड़ती है हम पहले अपनी इस्लामी तारीख लिखेंगे, और नीचे ज़रूरत पड़ जाए तो फिर वो वाली तारीख भी लिख देंगे, और हम इसको याद रखेंगे। तो इसकी वजह से हमारा इस्लामी साल भी हमारे अंदर, हमारी नस्लों के अंदर फरोख पाता चला जाएगा। एक वक्त ये था कि पूरी दुनिया के अंदर यही तारीख चलती थी, यही दिन चलते थे, यही महीने चलते थे। हमारे हिंदुस्तान में भी इसी तारीख और इसी महीनों पर सारे डॉक्यूमेंट्स बने हुए होते थे। पुराने डॉक्यूमेंट्स आप उठा कर देख लीजिए, और उसके अलावा पूरी दुनिया में ये चलता था। लेकिन हमने छोड़ा ये सोच के कि भाई इसमें क्या फ़र्क पड़ता है, अंग्रेज़ी लिखो कि ये लिखो क्या फ़र्क पड़ता है। ये फ़र्क पड़ते पड़ते अब ये हो गया कि हमारी नस्लों को अब याद रहना ये ख़त्म हो गया। हमारे बच्चों को इस्लामी महीनों के नाम याद नहीं है, इनको तारीख पता नहीं है। तो इसलिए हम ये करें कि अब इस महीने को रिवाज दें, इस तारीख को रिवाज दें, इस कैलेंडर को रिवाज दें। तो इसके ज़रिए से हमारे बहुत सारे मसाइल भी हल होंगे, और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की तरफ से बना हुआ यह कैलेंडर, इसकी बरकतें हमारे अंदर भी आएगी। अल्लाह जल्ला शानहु हमें सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। जिनकी सुन्नत है बाकी वो सुन्नत पढ़ लीजिए, जो सुन्नतों से फारिग हो दुआ में लग जाए।